हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राजदेव इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये 4440 में कार स्टूडियो ये मेटल में है और ये इसमें एक स्पीकर चल रहा है और एक स्पीकर नहीं चल रहा है। इसको आज मैं रिपेयर करके आप लोग को दिखाऊंगा। दोस्तों, इसमें देखिए दोस्तों, एक ये स्पीकर वायर है, ये एक लेफ्ट का है, राइट का है, ये 12 वोल्ट का है, तो ये हमारा एंटीना। तो दोस्तों, ये आप लोग देख सकते हैं फ्रंट का, ये हमारा वॉल्यूम है, बैलेंस है, ये इसको हम लोग फुसफुस बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये बैलेंस है, ये जो है ट्रेबल है। तो दोस्तों, ये सेट ओके है, बट इसका एक स्पीकर नहीं चलता है। एक स्पीकर मतलब एक ये वाला स्पीकर का जो है चलता नहीं है और एक चलता है। तो दोस्तों, इसको मैंने खोल रखा है पेज और इसको इस तरीके से हम निकाल देंगे। और इसका जो है बोर्ड आप लोग देख सकते हैं, इस बोर्ड में कोई ना कोई फॉल्ट है। इसको अभी हम चेक करके आप लोग को दिखाएंगे। और स्पीकर में क्या, और दोस्तों ये जो है एक छोटा सा स्पीकर, इस पर हम चेक करके आप लोग को दिखाएंगे। तो दोस्तों, अब हम इसमें 12 वोल्ट देते हैं। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं मैंने स्पीकर का कनेक्शन लगा रखा है और इसको अब ऑन करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से इसको इस तरीके से ऑन कर दिया। और ये देखिए दोस्तों, हम ये आवाज़ खोलते हैं तो आवाज़ हल्की सी आ रही होगी, आप लोग को सुनाई दे रहा होगा। देखिए दोस्तों, ना के बराबर। और अब हम दूसरे वाले चैनल में लगाते हैं, इसको निकाल देते हैं, इसको साइड करते हैं और इसमें लगाते हैं। इसमें देखिए दोस्तों, इसमें प्रॉपर आवाज़ आ रही है, बट इसमें नहीं आ रही है। दूसरे वाले चैनल में इसमें नहीं आ रही है। ये देखिए दोस्तों, हल्की सी आ रही है इसमें। अब हम इसको आप लोग को बैलेंस वगैरह भी घुमा कर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसको क्या करेंगे, हम पहले इसको इसमें इस तरीके से जो है लगा लेंगे, इसको इस तरीके से। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। आपको प्रॉपर तरीके से आप लोग को बता रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, इसका हमें ये दोनों पेज को खोलना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, ये मैंने पेज को खोल दिया है और इसको अब थोड़ा सा इस तरीके से करना है, जो आप लोग को समझ में आए। थोड़ा सा वायर को खींच देना है और सेट ऑन है। दोस्तों, अब हमें क्या करना है, चैनल को ढूंढना है किस चैनल का है। और ये इस तरीके से हमें जो है देखना है। दोस्तों, मेरे हिसाब से ये चैनल है, यही है, ये वाला नहीं है, ये वाला चैनल है। ये देखिए दोस्तों, हल्की हल्की आवाज़ आ रही है, हल्की हल्की आ रही है, बट ज़्यादा नहीं आ रही है। और जो है इसमें कुछ ना कुछ फॉल्ट है। सेट को हम बंद कर लेंगे, इसको बंद कर देंगे और शॉर्टिंग मोड पर देखेंगे। क्योंकि दोस्तों, ये जो है इस तरीके से हमें, देखिए दोस्तों, ये हमारा जो है कैपेसिटर चेक करना है। इस तरीके से एक पॉइंट बताएगा और ये वाला देखना है, क्योंकि ये फॉल्ट जो है यहीं का होता है। ये देखिए दोस्तों, ये वाला नहीं बता रहा है और ये वाला बता रहा है। मतलब ये वाला हमारा कैपेसिटर जो है, ये कैपेसिटर, ये वाला कैपेसिटर हमारा सही है क्योंकि कुछ वैल्यू बता रहा है। ये देखिए, और ये वाला इसी तरीके से हम चेक करेंगे, इसमें कुछ वैल्यू नहीं बता रहा है। और अभी देखिए बताया था, फिर नहीं बता रहा है। और कभी कभी बताता है, कभी कभी नहीं बताता। इसका मतलब ये यहाँ पे दिक्कत है। और एक बार वोल्टेज देख लेंगे, ऑन करेंगे और इसको वोल्टेज हम देखेंगे, वोल्टेज हमारा आ रहा है कि नहीं प्रॉपर। देखिए दोस्तों, यहाँ पे 16 वोल्ट आ रहा है और यहाँ पे भी वोल्टेज आ रहा है 15 वोल्ट। यानी कि ये हमें कैपेसिटर एक बार देखना पड़ेगा। इसको बंद करेंगे और कैपेसिटर को हमें, इस कैपेसिटर को निकालना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों, ये देखिए, आप लोग इसको सही से देखिए, इसमें कैपेसिटर में दिक्कत है कहीं ना कहीं।
ये, और इसके अंदर जो कंपोनेंट भरा हुआ है ये जो है ये सब खराब है, ये सही नहीं है। तो इसको क्या करेंगे दोस्तों, ये जो है 4.7 सॉरी दोस्तों जो है 47 MFD जो है 25 वोल्ट का, इसको लगाएंगे। सेट को बंद कर लेंगे, पहले सेट बंद है। और इस तरीके से हमें इसको सोल्डिंग कर लेना है। और अभी आप लोग को इसको कटिंग कर देते हैं और दोबारा से ऑन करेंगे। FM mode। देखिए दोस्तों अब हमारा वॉल्यूम भी प्रॉपर काम कर रहा है। देखिए दोस्तों मैंने USB लगा दिया है और अब चलाता हूँ इसमें। देखिए दोस्तों पर आसानी से रिपेयर कर सकते हैं 4440 एम्पलीफायर। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।